और इसीलिए हम सोते टाइम खर्राटे लेते हैं। दरअसल जब हम जगे होते हैं तो हमारे बॉडी के सभी मसल्स एक्टिव होते हैं और नॉर्मली जब भी हम सांस लेते हैं तो हवा हमारी नोज से होकर हमारे विंड पाइप में जाती है और विंड पाइप से हमारे लंग्स में। लेकिन जब हम सो रहे होते हैं तो हमारे बॉडी के सभी मसल्स रिलैक्स हो जाते हैं। इसका मतलब हमारे गले के मसल भी रिलैक्स हो गए हैं, जिसके कारण सांस लेने वाली पाइप सिकुड़ जाएगी। अब इससे होगा ये कि जब भी हवा अंदर आएगी तो जगह कम होने कारण वो यहाँ प्रेशर बनाएगी और प्रेशर की वजह से हमारे गले के मसल वाइब्रेट होने लगेंगे, जो कि खर्राटों के रूप में बाहर आएंगे।